दोस्तों, अगर आप भी अपना मकान बनवा रहे हैं तो आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है। देखो, मिस्त्री लोग क्या करते हैं, अक्सर ये गलती कर देते हैं अपना टाइम बचाने के लिए। यहाँ पे देखो कितनी बड़ी गलती करी है, मतलब कॉलम कास्ट नहीं करा और इन लोगों ने दूसरी तरफ की, इधर की भी और इस साइड की भी, दोनों तरफ की दीवार चुन दी। अब इससे होगा क्या, हमारी एक तरफ की शटरिंग लगेगी बस खाली, बाकी 3 साइड की शटरिंग बच जाएगी। लेकिन उस शटरिंग को बचाने के चक्कर में अब पहली बात तो इसमें माल ज़्यादा आएगा। अगर उस टाइम प्रॉपर शटरिंग लग के ये कास्ट होता तो माल कम आता, अब माल ज़्यादा आएगा। क्यों? साइड में